हेलो एवरीवन, माय सेल्फ जया अग्रवाल, असिस्टेंट प्रोफेसर पॉलिटिकल साइंस फ्रॉम एसपीसीजीसी अजमेर। दिस इज पेपर फर्स्ट ऑफ बीए पार्ट फर्स्ट फाउंडेशंस ऑफ पॉलिटिकल साइंस एंड इन दिस वीडियो वी विल स्टडी अबाउट प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन? दैट इज वन ऑफ द थ्योरीज ऑफ रिप्रेजेंटेशन एंड वी विल टॉक अबाउट इट्स मैथड्स। So let's start. It characterizes electoral system in which divisions in an electorate are reflected proportionately in the elected body. In brief, it means representation in proportion to the population. And for an example, if there is population of 5,000 and we are to elect one representative, so there will be two representatives from the population of 10,000. So this is the proportional representation. That's mean representation according to the population in proportion to the population. Simple meaning is there. Proportional representation means representation in proportion to the population. If we are to elect one representative, there is population of 5,000, so there will be two representatives, and if there is population of 10,000, we will elect three representatives. If there will be population of 15,000, four representatives. If there will be population of 20,000, so this is in proportion to the population. So in this system, single transferable vote system and list system are the main methods. So we will understand what is the meaning of single transferable vote system and how it works. And second one is list system. Both are the methods of proportional representation. So first let's understand what is the meaning of single transferable vote system. So some features of this system are, first one is multi-member constituency is must. Second one is possession by the voter of only one vote and making preferences by the voter, transfer of votes and electoral quota. And generally two methods are followed to determine the quota. First one is total number of votes, number of members to be elected, and second one is total number of votes multiply by one. So number of members to be elected plus one. So we can see that there should be a multi-member constituency for this method, and every voter marks the figures 1, 2, 3, 4 against the names of the candidates, and in this way he can indicate his preferences. He can vote for as many candidates by denoting his preference. And as there are seats to be filled from the constituency, for example, if 12 members are to be elected from a constituency, and if there are 20 candidates, the voter can indicate his preference from 1st to 12th, and as 1st, 2nd, 3rd, 4th and so on up to the 12th preference. And the candidates in order to be elected requires a certain quota of votes. Thus the candidate who has secured the quota of votes is declared selected. If he gets more votes than the fixed quota, his surplus votes are passed on to the candidates not yet elected and according to their second preference. In this way, the votes of the candidate who has secured minimum votes are passed on to other candidates according to their second preference or choice. The process of transferring surplus votes to the next preferences continues down the list until the required number of representatives have been elected. The surplus votes, or not only the successful candidates, are transferred to other candidates, but if need be, of those candidates also who have secured so few votes that they have no chance of being elected at all. Thus, in this system, counting takes place many times and the counting continues till the candidate is in the position to secure his minimum quota. Candidates securing the fixed electoral quota are declared to have been selected, So this was the single transferable vote system. So here you have one vote, but you have preferences there and which you are to indicate, and thus there is votes are passed on one by one, and thus we elect the representatives from certain seats and criteria. Next one is list system, and
According to it, the entire country is divided into large constituencies, and sometimes the entire country is considered as one constituency. And according to this plan, all candidates are grouped in the list according to their party levels, and every party offers a list of candidates up to the number of seats to be filled for each constituency. The number of votes which are secured by the individual candidates are considered as votes for the list. In other words, we can say that every party fields as many candidates as are the seats to be filled. The elections are contested on the party basis. The voters can cast as many votes as are the seats to be filled, but he cannot cast more than one vote in favor of one candidate. For example, if five representatives are to be elected from a constituency, the voter can cast his votes for any list. He cannot distribute his votes among two or three lists. He will have to cast all his votes in favor of one list. The votes of all the parties are counted separately. The number of votes required, the quota to secure a candidate's election, is determined as in the Hare system by dividing the total number of votes cast by the number of seats to be filled. So here we can example. We can have an example. The total number of votes cast is 10 lakh and 100 representatives are to be elected from that constituency. So the electoral quota will be 10 lakh upon 100 is equal to 10,000. So now suppose there are five parties A, B, C, D and E, and if A has secured 1 lakh votes, then he will secure this 10 seats, and the other seats for the other seats, the candidates will be elected in the same way. And in this way, the parties divide the seats among themselves, and this system is used in Belgium, Denmark, Sweden and Switzerland. So this was the single transferable vote system, and this system was here. आज हम लोग बात कर रहे हैं आनुपातिक प्रतिनिधित्व के बारे में. आनुपातिक प्रतिनिधित्व, जैसा कि नाम से ही हमें पता चल रहा है, आनुपातिक प्रतिनिधित्व मतलब अनुपात के आधार पर प्रतिनिधित्व. अब हमें यहाँ पर यह समझना है कि अनुपात किस चीज का है. अनुपात होता है यहाँ पर जनसंख्या का, जितनी पॉपुलेशन है. तो प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन का बिल्कुल ब्रीफ में मतलब ये है कि जनसंख्या के आधार पर प्रतिनिधित्व दिया जाएगा. जनसंख्या के अनुपात में प्रतिनिधित्व, दैट इज कॉल्ड एज आनुपातिक प्रतिनिधित्व. यहाँ पे हम लोग एग्जाम्पल देख सकते हैं. यदि हम लोग ये डिसाइड करते हैं कि 5000 की जनसंख्या पर हमें एक प्रतिनिधि लेना है, ठीक है, 5000 की जनसंख्या पर हमें एक प्रतिनिधि लेना है. इस प्रपोर्शन में 10000 की जनसंख्या पर हम लोग कितने प्रतिनिधि लेंगे? दो. 15000 पर हम लोग कितने प्रतिनिधि लेंगे? तीन. 20000 पर हम लोग कितने प्रतिनिधि लेंगे? चार. 25000 पर हम लोग कितने प्रतिनिधि लेंगे? पांच. तो इस प्रकार से ये इस प्रपोर्शन में चलता रहता है. और जब हम लोग आनुपातिक प्रतिनिधित्व की बात करते हैं, तो इस पद्धति को दो तरीके से अपनाया जाता है, दो मेथड्स है इसे यूज करने के लिए. पहला आ जाता है एकल संक्रमणीय मत प्रणाली, दूसरा आ जाता है सूची प्रणाली. तो वन बाय वन हम लोग ये देखेंगे कि इन दोनों का मतलब क्या होता है. पहला आ जाता है एकल संक्रमणीय मत प्रणाली, जिसके लिए बहुसदस्यीय निर्वाचन क्षेत्र आवश्यक होते हैं, और एक निर्वाचन क्षेत्र से चुने जाने वाले उम्मीदवारों की संख्या कितनी भी हो, प्रत्येक मतदाता को केवल एक वोट देने का अधिकार होता है, एक मत देने का अधिकार होता है. हियर वी कैन सी वी हैव अ वर्ड सिंगल. सिंगल दैट्स मीन वोटर हैज द राइट टू कास्ट ओनली वन वोट. मतदाता को केवल एक ही मत देने का अधिकार होगा, चाहे हमें कितने भी उम्मीदवार वहां से चुनने हों. और मत देने की पद्धति इसके बाद में आ जाती है. तो इसके अंतर्गत मत देने की पद्धति ये होती है कि प्रत्येक मतपत्र पर सभी उम्मीदवार के नाम लिख दिए जाते हैं. प्रत्येक मतदाता जिस उम्मीदवार को सबसे ज्यादा पसंद करता है, वो उसके नाम के आगे प्रथम पसंद लिख देगा. उससे कम पसंद उम्मीदवार को वे दूसरी, तीसरी. इस प्रकार से जितनी उम्मीदवार होते हैं, उतनी ही पसंदें लिख दी जाती हैं. दैट इज कॉल्ड एज प्रिफ्रेंसेज. वोट आप एक ही देंगे जिसे आप सबसे ज्यादा पसंद करते हैं, और इसके बाद में चलती हैं आपकी प्रेफरेंसेस कि आपने जिसको सबसे ज्यादा पसंद किया उसको फर्स्ट प्रेफरेंस, देन सेकंड प्रेफरेंस, देन थर्ड प्रेफरेंस, देन फोर्थ प्रेफरेंस. तो इस प्रकार से जितने उम्मीदवार होती हैं उतनी आप पसंदें लिखती जाती हैं. इसके बाद में आगे की प्रोसेस चलती है. इसके बाद में हम लोग निकालते हैं निश्चित मत संख्या. तो निश्चित मत संख्या निकालने के लिए हमारे पास में सूत्र होता है जितने मत प्रयुक्त किए गए मतों की संख्या निर्वाचित होने वाले सदस्यों की संख्या की एक से अधिक से विभाजित की जाती है, और परिणाम में एक जोड़ दिया जाता है. तो इस प्रकार वे उम्मीदवार जो पहली पसंद में ही मतों के हस्तांतरण का लाभ उठाकर
उक्त मत संख्या जो भी है वहाँ पर डिसाइडेड होगी इस तरीके ये फॉर्मूले से, तो वो डिसाइड कर ली जाती है और उतने वैसे ही वो उनका निर्वाचन किया जाता है। इसके बाद में आ जाती है मतगणना व मतों का हस्तांतरण। तो चुनाव कोटा जब हम लोगों ने निकाल दिया है, इस तरीके से हम लोग देख सकते हैं चुनाव कोटा निकाल लिया जाता है। तो उसको चुनाव कोटा निकालने के बाद में सब मतपत्र अपनी पहली पसंद के अनुसार छांट लिए जाते हैं और जिन उम्मीदवारों को निश्चित संख्या के बराबर या उससे अधिक पहली पसंद के मत प्राप्त होते हैं वे निर्वाचित घोषित कर दिए जाते हैं। लेकिन यदि इस प्रकार सभी स्थानों की पूर्ति नहीं होती है तो सफल उम्मीदवार के अतिरिक्त मत अन्य उम्मीदवारों को हस्तांतरित कर दिए जाते हैं और उन पर उनकी दूसरी पसंद के अनुसार उसे बांट दिया जाता है। अगर ऐसे सभी स्थानों की पूर्ति नहीं होती है तो अब इस वोट सिस्टम के अंतर्गत उन कैंडिडेट्स को हटा दिया जाएगा जिनके किसी भी प्रकार से निर्वाचित होने की उम्मीद नहीं है। इसका मतलब है कि इस पद्धति के अंतर्गत अब जिनको सबसे कम वोट मिले हैं, जिन्हें हम लोग कितना भी मतों का हस्तांतरण कर लें तब भी हमें पता है कि वो ना कभी नहीं जीत पाएंगे उस सिस्टम के अंतर्गत जो चल रहा है, तो उनको हटा दिया जाता है। अब उनके वोटों को क्या किया जाता है, अब उनके वोट भी हस्तांतरित कर दिए जाते हैं दूसरे उम्मीदवारों को। तो यहाँ पे हम लोग दो प्रकार का ट्रांसफर देखते हैं, दो प्रकार का हस्तांतरण देखते हैं। कौन कौन से? एक तो जिन उम्मीदवारों को निर्वाचित कर लिया गया है, यदि उन्होंने निश्चित मत संख्या से अधिक मत प्राप्त किए हैं तो उनके मतों को हस्तांतरित कर दिया जाएगा, प्लस वो उम्मीदवार जिन्होंने इतने कम मत प्राप्त किए हैं कि वो कैसे भी हालत में नहीं जीत सकते हैं उनके मतों का हस्तांतरण कर दिया जाएगा। और इस प्रकार ये प्रक्रिया पूरी चलती रहती है जब तक कि हमें जितने उम्मीदवार चाहिए उनका निर्वाचन ना हो जाए। तो ये तो हुई बात हुई सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम की। अब हम लोग देखेंगे सूची प्रणाली क्या होती है। तो जो सूची प्रणाली होती है इसके लिए भी बहुसदस्यीय निर्वाचन क्षेत्र आवश्यक होते हैं। बहुसदस्यीय निर्वाचन क्षेत्र का अर्थ होता है एक स्थान से, एक निर्वाचन क्षेत्र से हमें ज़्यादा जो प्रतिनिधि हैं उनको हमें चुनना है। तो इस पद्धति के अंतर्गत एक निर्वाचन क्षेत्र से 15 से 20 सदस्य चुने जा सकते हैं और जो उम्मीदवार खड़े होते हैं, देखिए लिस्ट सिस्टम इसका नाम है, तो लिस्ट मतलब सूची, तो सूची किस आधार पर बनाई जाती है, राजनीतिक दलों की अलग अलग सूचियां बना ली जाती है। तो जो उम्मीदवार खड़े होते हैं उनके उनके दलों के अनुसार अलग अलग सूचियां बना ली जाती है और प्रत्येक मतदाता चुने जाने वाली संख्या के बराबर मत दे सकता है, लेकिन एक उम्मीदवार को एक ही मत प्राप्त होता है। तो इस प्रणाली में उम्मीदवार को प्राप्त पृथक पृथक मतों की गणना नहीं की जाती है, वरन निश्चित मत संख्या निकाल ली जाती है और उसके आधार पर प्राप्त मतों के आधार पर प्रत्येक सूची में कितने उम्मीदवार निर्वाचित किए जाएंगे ये निकाल लिया जाता है और प्रत्येक सूची में से कौन से उम्मीदवार निर्वाचित माने जाएंगे इसके लिए उन उम्मीदवारों को निर्वाचित माना जाता है जिन्होंने उस सूची में सर्वाधिक मत प्राप्त किए हैं और इस प्रकार से सभी दलों को उनकी शक्ति के अनुपात में यहाँ पर प्रतिनिधित्व प्राप्त हो जाता है। तो इस प्रकार से सूची प्रणाली का सिंपल सा अर्थ है हर राजनीति, पहली बात इसमें बहुसदस्यीय निर्वाचन क्षेत्र आवश्यक है, 15 से 20 कैंडिडेट्स एक निर्वाचन क्षेत्र से हम चुन सकते हैं। अलग अलग राजनीतिक दल के उम्मीदवारों की अलग अलग सूची बना ली जाती है, वोटिंग हो जाती है, निश्चित मत संख्या निकाली जाती है। अब उस सूची में से देख लिया जाता है कि कौन कौन से उम्मीदवारों ने सबसे ज़्यादा मत प्राप्त किए हैं, उस सूची के अंतर्गत जिन जिन उम्मीदवारों ने सबसे ज़्यादा मत प्राप्त किए होते हैं उन्हें विजयी घोषित कर दिया जाता है। दैट्स ऑल फॉर टुडे फ्रॉम माई साइड, थैंक यू वेरी मच।